तो हेलो गाइस, आज हम लोग अनबॉक्स करने जा रहे हैं हमें सॉफ्ट टॉय एलिफेंट का। तो आप पहले इसे लीजिए ना। मैं इसे खोलूँगा, तब मैं खोलने के बाद दिखाता हूँ। तो गाइस, अभी मैंने उसे अनबॉक्स कर लिया है, तो सकते हैं आप। ये इसकी आँख, ये एक तो खड़ा नहीं होता पर जैसे पर बहुत अच्छा है। और इसके पास दो बच्चे हैं। तो इसी के साथ आज का वीडियो ख़त्म होता है। बाय।